तो टॉर्डिट गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में होम्योपैथिक में एक दवा जिसका नाम है र्यूमैक्स क्रिस्पस, ये 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार और मदर टिंचर में दिन में भी 3 बार ये बहुत बढ़िया काम करती है। खांसी, सूखी और अतिसार और चमड़ी के रोगों में इसका ज़बरदस्त काम है। इसकी विशेषता ये है, कई जगह पर होने वाला और कई जगह बदलने वाला दर्द वो भी इससे ठीक होता है और दर्द एक ही प्रकार का होता है। रूमेक्स सूखी खांसी को भी ठीक करती है। इसके अलावा रूमेक्स में खुजली पैदा होती है शरीर में और कुछ निशान नहीं होते तो रूमेक्स 30 से 8 दिन 10 दिन खाने से रोगी का रोग ठीक हो जाता है। ये बहुत बढ़िया दवा है खुजली और खांसी